एक बिल्ली रोज एक बच्चे को बिस्कुट लाकर देती थी। बच्चा बिस्कुट खाकर बहुत खुश रहता। फिर बच्चा मुर्गी के पास गया, लेकिन उसने सिर्फ उसके पंख ही सहलाए। बच्चे ने वापस बिल्ली से और बिस्कुट मांगा। बिल्ली डरकर पूरा डिब्बा ले आई। बच्चा इतना बिस्कुट खा गया कि उसका पेट भारी हो गया। फिर बिल्ली एक सेब लाई। बच्चा सेब खाकर हल्का महसूस करने लगा। लेकिन बिल्ली मन ही मन सोच रही थी, मुझे कोई लाइक क्यों नहीं करता।